हम बात करने वाले हैं हमारे वन ऑफ द मोस्ट एंशियंट साइंस के बारे में, दैट इज आयुर्वेदा। और जैसा कि आप सब जानते हैं, आयुर्वेदा एक बहुत ही एंशियंट ट्रीटमेंट साइंस है। बट मैं यहाँ पे ये ऐड करना चाहूंगा कि आयुर्वेदा सिर्फ और सिर्फ ट्रीटमेंट साइंस नहीं है। आयुर्वेदा इज ऑल्सो रिलेटेड विथ आवर लाइफ स्टाइल। वो हमें हमारे लाइफ स्टाइल के बारे में बताता है कि हमारी लाइफ स्टाइल कैसी होनी चाहिए, हमारी हैबिट्स कैसे होने चाहिए, जिससे कि हम बीमार ना पड़े। यानी कि वो टोटल हमारे जितने भी मौसम हैं उसमें हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, हमारे फूड हैबिट्स कैसे होने चाहिए, इस तरह की चीजें, बहुत सारी बातें हैं, सारी लाइफ स्टाइल रिलेटेड चीजें उसके अंदर इंक्लूडेड है। इन सबको भी ऐड करने के बाद और ट्रीटमेंट और मेडिसिन से रिलेटेड चीजों को ऐड करने के बाद तब हमारा आयुर्वेद का साइंस है। तो आयुर्वेदा हमें दो बातें बताता है। उसकी जो मोटिव है, उसका जो प्रयोजन है, वो दो है। तो फर्स्ट इज कि अगर कोई व्यक्ति स्वस्थ है देन उसके स्वास्थ्य की रक्षा होनी चाहिए, उसको बीमार ना पड़ने दिया जाए, उसे हम ऐसा एक लाइफ स्टाइल दें, उसे एक हम ऐसा हेल्दी हैबिट दें जिससे कि वो बीमार ना पड़े। एंड सेकेंड इज क्योर। क्योर के अंदर हम बात करते हैं कि हमारे पास अगर कोई व्यक्ति बीमार पड़ गया है तो उससे रिलेटेड हमारे पास मेडिसिन हो, उससे रिलेटेड हमारे पास बहुत सारे ऐसे टेक्निक्स हो जिससे हम उसे ठीक कर सकें। तो ये दोनों चीजें होती है। तो बेसिकली द फर्स्ट इज प्रिवेंशन एंड द सेकेंड इज क्योर। तो इन दोनों को मिला के तब क्या हो रहा है, हमारे पास आयुर्वेदा साइंस बन रहा है। तो हमारे इस चैनल पे भी हम इसी तरह की दो बातें करने वाले हैं। हमारे पास दो तरह के प्लेलिस्ट होंगे। द फर्स्ट इज प्रिवेंशन एंड द सेकेंड इज क्योर। द प्रिवेंशन के अंदर हम बहुत सारी बातें करेंगे जिसमें हम ये बताएंगे कि हमें आयुर्वेदा बहुत सारी जो लाइफ स्किल्स सिखाता है, जो हमें बहुत सारी ऐसी टेक्निक्स बताता है जो हमें अपने डेली लाइफ स्टाइल में शामिल करना चाहिए जिससे कि हम हेल्दी रह सके। वो सारी बातें हम वहां करेंगे। और द सेकेंड इज क्योर, जिसके अंदर हम बात करेंगे कि अगर बहुत सारी जो हमारे पास डिजीज हैं उनसे रिलेटेड हमारे पास कौन कौन सी मेडिसिन है, उससे रिलेटेड हमारे पास कौन से ऐसे चीजें हैं जिन्हें हमें छोड़ के चलना चाहिए, जिसे हमें अपने क्योर के बारे में बात करें, जैसे हमें क्या नहीं खाना चाहिए, क्या खाना चाहिए, डेली पथ्य अपथ्य, इस तरह की बातें अपन करेंगे। आज जो हम बात करने वाले हैं वो है प्रिवेंशन से रिलेटेड। और प्रिवेंशन के अंदर हम आयुर्वेद में एक बात पढ़ते हैं, आधारणीय वेग। तो आज हम आधारणीय वेग के बारे में बात करेंगे। बेसिकली आप समझे, हमारे बॉडी में बहुत सारे वेगाज होते हैं, वेग होते हैं जिसे हमें रोकना नहीं चाहिए, यानी कि अधारणीय, जिसे हमें धारण नहीं करना चाहिए। अगर हम उसे धारण करते हैं, अगर हम उसे रोकते हैं तो हमारे बॉडी में बहुत सारे डिजीज उत्पन्न होते हैं। वहां पे एक टर्म आता है उदाव्रत। उदाव्रत यानी कि उल्टा घुमाव, यानी कि जब आप किसी वेग को फोर्सफुली रोकने की कोशिश करते हैं तो उसका एक उल्टा घुमाव होता है, जिसके कारण हमारे बॉडी में डिफरेंट टाइप के डिजीज उत्पन्न हो जाते हैं। तो इसके अंदर हम लोग बात करें तो बहुत सारी चीजें, जैसे कि यूरिनेशन है, हमारा स्टूल है, हमारे पास जो हमें प्यास लग रही है, जो भूख लग रही है, इस तरह की बहुत सारी चीजें, जो हमारे आंसू है, इन सब चीजों को नहीं रोकना चाहिए। हमारा जो सीमेन का इजैकुलेशन है, इन सब चीजों को रोकना नहीं चाहिए। ये सब कुछ ऐसी वेग है जो अधारणीय है, हमें इन्हें रोकना नहीं चाहिए। जैसा कि हम सब देखते हैं कि कई बार ऐसा होता है कि हमें यूरिनेशन की फीलिंग हो रही होती है, पर हम कहीं बाहर होते हैं या फिर हम किसी काम में व्यस्त होते हैं या फिर लैपटॉप पे कुछ काम कर रहे हैं, तो हम सोचते हैं कि यार थोड़ी देर के बाद अगर उधर जाएंगे या फिर कहीं हमें टॉयलेट दिखे बाहर है तब तो हम यूरिनेशन करेंगे। तो इतनी देर तक रोकना या ज्यादा देर तक रोके रहना, ये आपको सिर्फ और सिर्फ डिजीज देता है। और एक लो लेवल पे इस तरह की बातें अपन करें तो हमें समझ नहीं आता कि इससे रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम हमारी बॉडी में हो रही है कि नहीं हो रही। बट एक टाइम के बाद इन सब चीजों से रिलेटेड बहुत सारी डिजीज हमारे बॉडी में हमें देखने को मिलती है। इसलिए हमें यूरिनेशन है या फिर हमें भूख लगने पे तुरंत खाना ना खाना, काफी टाइम के बाद खाना, इस तरह की चीजें नहीं करनी चाहिए। जैसे कि सुबह उठने के बाद बात करें नहाने और बहुत सारी तरह के हमारे काम हो जाने के बाद हमें भूख लग जाती है, फिर भी हम तुरंत ब्रेकफास्ट नहीं कर रहे होते, नाश्ता नहीं ले रहे होते, इस तरह की चीजें, ये सारी चीजें कहीं ना कहीं हमारे बॉडी में हमें डिजीज दे रही होती है। कई बार हमारे पास ऐसा कंडीशन होता है, हम किसी ऐसे सिचुएशन में होते हैं जहाँ हमें रोना आ रहा होता है, यानी कि आंसू की बात मैं कर रहा हूँ, तो उससे भी रोकना नहीं चाहिए। आप सोच भी नहीं सकते आपके आंसू रोकने के कारण आपके आई से रिलेटेड कितने तरह के प्रॉब्लम जनरेट हो सकते हैं। इसलिए जितने भी तरह के हमारे अधारणीय वेग हैं उन सबको हमें रोकना नहीं चाहिए। इसके अंदर हमारे पास वोमिटिंग भी आता है, इसके अंदर हमारे पास हमारे डकार भी आते हैं, जो हमारे जो बैड एयर अपन
रिलीज करते हैं वो भी आता है। इन सब चीजों को रोकना कभी नहीं चाहिए। तो वैसे तो हमारे बॉडी में 13 तरह की आधारणीय वेग है जो आयुर्वेद हमें बताती है, बट मैं उन सब के बारे में बात नहीं करने जा रहा हूँ, उन सब के बारे में बताना पॉसिबल नहीं है। बट जो कुछ भी मैं बोलने जा रहा हूँ, जो मैं बताने जा रहा हूँ जिन वेगास के बारे में, उसको कभी भी अधारण करने की कोशिश ना करें। उन सबसे रिलेटेड जो डीज हैं वो आगे चल के आपको बहुत ज्यादा ही परेशान करने वाले हैं। फर्स्ट रिलेटेड है छींक, तो आपको कभी भी छींक नहीं रोकनी है। सेकेंड, खांसी, आपको कभी भी खांसी नहीं रोकना है। छींक और खांसी लोग क्या होते हैं कि कई बार ऐसे जगह पे होते हैं जहाँ सराउंडिंग में बहुत सारे लोग होते हैं, तो उस रोकने की कोशिश करने लगते हैं, दबाने की कोशिश करते हैं। तो नहीं करना है। आपके पास रुमाल होना चाहिए, आप रुमाल लें या अपने हाथ को लें और उस वेग को निकल जाने दें, ठीक है। कभी भी रोकना नहीं है। और तीसरा है यूरिनेशन, आपको यूरिनेशन नहीं रोकना। आप जहाँ कहीं भी हैं, आप कहीं बाहर हैं, आपको आसपास टॉयलेट नहीं निकल रहा है, आप गूगल मैप पे चेक कीजिए, आसपास किसी से पूछिए। यूरिनेशन की फीलिंग अगर हो रही है तो इनसे आप यूरिनेशन तुरंत करें, तुरंत यूरिन को जाके पास आउट करें। थर्ड यूरिन था। फोर्थ, भूख की बात कर रहा हूँ मैं। अगर आपको भूख लग गई है बहुत तेज, तो अगर आपको भूख लग गई हो तो आपको भूख को बिल्कुल भी रोकने की जरूरत नहीं है। आप जहाँ कहीं भी हो, आप किसी भी काम में फंसे हो, आपको कुछ भी मार्केट से लेके सिंपल चिप्स का पैकेट या कुछ भी आपको खा लेना है। थर्ड हमारा भूख था, फोर्थ हमारा भूख था, थर्ड हमारा यूरिनेशन था, इस तरह की चीज। और प्यास भी आपको कहीं नहीं रोकनी है। आपको कभी भी बहुत तेज प्यास लग रही है, प्यास लग गई है, तो आपको बॉटल लेके या कोई भी ऐसा लिक्विड चीज जो आपके पास है आपको पीना है, आपको आपकी प्यास को शांत करना है। इस तरह के वेग को कभी भी रोकने की कोशिश नहीं करना है। तो बेसिकली हमने आज के अपने इस प्रिवेंशन वीडियो में यही सीखा, जो हमारे पास डिफरेंट टाइप के आधारणीय वेग है उससे हमें रोकना नहीं चाहिए। इन सबको रोकने से हमारे बॉडी में डिफरेंट टाइप की डिजीज ही उत्पन्न होने वाली है और ये आगे चल के कभी न कभी कहीं